दो बिल्लियों की भावनात्मक कहानी। बेचारी छोटी बिल्ली सड़क के किनारे अकेली रहती थी। उसके पास न घर था न खाने को कुछ। लोग और जानवर उसे अनदेखा कर देते थे। वो हर रात ठंड में कांपती रहती थी। एक दिन दूसरी बिल्ली ने उसे उदास दिखा। वो उसके पास आई और अपना खाना बांटा। उसने कहा, तुम अकेली नहीं हो। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई। फिर दूसरे जानवरों को अपनी गलती समझ आई। वे दूध और एक